आज मैं कर दूंगा अपने बच्चे देने वाली मछली को अलग, क्योंकि ये नीचे आके बैठी जा रही है बार बार। मुझे लग रहा है नीचे इसलिए आके बैठे क्योंकि ये बच्चे देने वाली है। काफी ज्यादा लोड है, कम से कम 70-80 के आसपास बच्चे देने वाली है। ये मोस्टली बच्चे देने वाली फिश जो है वो नीचे की तरफ आके बैठती है। इससे पहले टैंक में ही बच्चे थे, इसको मैं कर देता हूँ अलग। और अब की बार मैं बाउल बाहर नहीं रखूंगा, बाउल को मैं टैंक में ही छोड़ दूंगा। बाउल को टैंक में इसलिए छोड़ूंगा क्योंकि इसका पानी का टेम्परेचर जो है बना रहेगा। अब इसको पकड़ के मैं छोड़ दूंगा बाउल के अंदर, देखते हैं कितने बच्चे देती है। मुझे नहीं लगता ये टाइम लगाएगी, अब कल तक तो मुझे लग रहा है बच्चे दे ही देगी। देखते हैं कितने बच्चे देती है। लोड तो बहुत है, मेरे हिसाब से कम 60 से 70 तो बच्चे कम से कम इसे देने ही चाहिए। किस किस को इसके बच्चे देखने हैं हमें कमेंट करके जरूर बताना। बाकी वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना।